हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। देखिए आज की रेसिपी में मूंग की दाल की टिक्की है। आपने कीमे की तो खाई होगी, लेकिन ये मेरे नए अंदाज में। आप देखिए इसका रेसिपी देखिए। मसाले, ये मूंग की दाल छिलके वाली, इसको हमने 250 ग्राम थी, इसको उबाल लिया धो के, और फिर उसके बाद में हमने उसको पीस लिया। और ये बेसन जाएगा इसके अंदर, मिर्चें तो अपने हिसाब से, और इस मिर्चें, हरी मिर्चें चॉप की हुई, प्याज बारीक, हरा धनिया, गरम मसाला, इस तरह से कूट लिया था हमने गरम मसाला। देखिए अब ये बेसन इसके अंदर जाएगा। एक प्याली, ज़्यादा कम भी कर सकते हैं। ये हरी मिर्चें इसके अंदर, और ये प्याज भी जाएगा इसके अंदर। नमक तो आप अपने हिसाब से डालिए, कम ज़्यादा। ये हरा धनिया भी इसके अंदर, एक प्याली जितनी, और ज़्यादा हो तो अच्छा है। नींबू नहीं है मेरे पास में, आपके पास हो तो डाल देना। आज नींबू ख़त्म हो गए। नमक अपने हिसाब से डालिए। मिर्चें, एक चमचा मिर्चें भी आप अपने हिसाब से डालिए। अगर आप तेज़ खाते हैं तो आप उस अपने हिसाब से डालिए। नमक भी देखिए। ये अंधेरा क्यों आ रहा, देखो। खूब अच्छा मिला लीजिए इसके अंदर। नींबू भी डालिए इसके अंदर। ये गरम मसाला है, काली मिर्चें, बड़ी इलायची, शिया ज़ीरा, सफ़ेद ज़ीरा, खूब अच्छा मिला लीजिए इसको। हो गया। थोड़ा सा ऐसा तेल लगा लीजिए तवे के ऊपर, तवा गरम हो जाए तो। इसमें ज़्यादा तेल नहीं है, बस कम कम ही तेल से बनेगी ये। इस तरह से बनाइए। सब मिला के मसाले अच्छी तरह से मिला लीजिए। ये कैमरा, ये देखिए। इस तरह से छोटी बड़ी बनाइए तो बड़ी। नींबू ज़रूर डालिए। कम आंच पे सेकिए, तेज़ आंच पे मत सेकना, वरना आपकी टिक्कियाँ जल जाएंगी। आप मेरे अंदाज से ये जिस तरह से मैं बना रही हूँ, आप भी इस तरह से बनाएं। बहुत अच्छी लगेगी। कीमे की तो आपने बहुत बार खाई होगी।
देखिए इस तरह से इसमें कम कम तेल डालिए, ये से चमचे से, और जब तक सुरख नहीं हो जाएंगे आप इसको धीमी धीमी गैस को स्लो करके और इसे इस तरह से ये धीमे धीमे आंच पे बना तलिए, उलट पुलट करते रहिए आप इसको, ये इस तरह से, फिर आँच होती जाएगी। ये सब आँच बिल्कुल कम रखना, गैस को स्लो पे तलिए आप, बहुत मज़ेदार लगेंगे आप कम आंच में आप तलेंगे तो, और इस तरह से तेल डालेंगे तो सुरख हो जाएंगी। ये देखिए हमारी टिक्कियाँ बन के तैयार हो गई है, ये तल के बिल्कुल इस तरह से, आप भी इस तरह से तलिए। देखिए बिल्कुल सुरख हो गई है, थोड़ी सी कुछ रह गई है उनको भी। ये हमारी टिक्कियाँ बन के तल के तैयार हो गई हैं, सुरख हो गई हैं एकदम। आप भी इस तरह से बनाइए, कम आंच करके धीरे धीरे, और कम कम तेल डाल के, ज़्यादा तेल डालेंगे तो बिखर जाएंगी। ठीक है, देखिए टिकिया बन के तैयार हो गई है इस तरह से, आप भी बनाइए। और ये मेरी टिकिया की रेसिपी आपको पसंद आई तो आप मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, और मेरे को दुआओं में याद रखिए। और आप भी इस तरह से बनाइए और बना के बच्चों को सबको खिलाइए। थैंक यू वेरी मच।